रोज खाते हो ये चीजें, मगर जरा संभल कर। दाल हेल्दी है, लेकिन अगर बिना भिगोए या अधपकी खाओगे तो उसमें मौजूद फिटिक एसिड आयरन और जिंक को ब्लॉक कर देगा। खाली पेट चाय या खाने के बाद इससे शरीर आयरन सोख ही नहीं पाता, एनीमिया का रास्ता खोल रहा है। बहुत ज्यादा कच्चे टमाटर खाने से ऑक्सैलेट्स बढ़ते हैं, जिससे किडनी स्टोन और तेज एसिडिटी हो सकती है। रात में दही, इससे बनता है बलगम और पेट हो जाता है स्लो, खासकर अगर आपको सर्दी जुकाम होता है। धूप में रखा प्लास्टिक डिब्बे वाला अचार बीपीए छोड़ता है, जो आपके हार्मोन और पेट दोनों बिगाड़ सकता है। हेल्दी चीजें भी जहर बन सकती हैं अगर खाई जाए गलत तरीके से। फॉलो करो ऐसे ही अनसुने फैक्ट्स के लिए।